डीटीएच एंड टीवी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हमारे पास में एक एम्पलीफायर है। अगर पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर करें। आज हमारे पास में एम्पलीफायर है SSA 160U। इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है वो पूरी डिटेल लेंगे। इसका पूरा डाइबोर्ड और क्या क्या प्रॉब्लम है पूरी आप देखेंगे। आप हमारे साथ बने रहे और वीडियो को पूरा देखें। आप पहले इसकी प्रॉब्लम को समझेंगे। प्रॉब्लम में इसमें क्या है, तो एक मैं ग्राउंडिंग कर लेता हूँ। ग्राउंड करने के बाद में एक देखेंगे कि इसके अंदर क्या वास्तव में क्या प्रॉब्लम है। तो एक यहाँ पे देखो सप्लाई नहीं आ रही है, यहाँ पे भी सप्लाई नहीं है और यहाँ से सप्लाई आउट होनी चाहिए। यहाँ से देखिए सप्लाई आउट हो रही है और यहाँ से सप्लाई आउट नहीं हो रही है, यानी ये सेक्शन ख़राब है। इसी कारण से ये USB के अंदर सप्लाई नहीं आ रही है। और भी कोई प्रॉब्लम होगी तो हम लोग देखेंगे। पहले इसको खोल के एक बार चेक कर लेता हूँ। इसके अंदर वापस सप्लाई को चेक करते हैं कि इसके अंदर वास्तव में क्या प्रॉब्लम है। तो एक बार मीटर को चेक कर लेता हूँ कि मीटर की हमारी रीड सही है कि नहीं है, नहीं तो आपका बताएगा नहीं। और यहाँ पे ग्राउंडिंग है, यहाँ पे कितना है, यहाँ पे 5 वोल्ट है, यहाँ पे 27 आ रहा है, यानी इसका आउटपुट नहीं हो रहा है। इसका क्या रीज़न है? तो यहाँ से ये रेड वायर है इसका, ये रेड वायर यहाँ से 5 वोल्ट आउट होना चाहिए। तो यहाँ से ये माइनस है और ये प्लस है, 5 वोल्ट आउट हो रहा है। तो यहाँ पे क्यों नहीं आ रहा है? यहाँ पे नहीं आ रहा है और यहाँ पे भी नहीं आ रहा है। तो हम लोग इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि 5 वोल्ट इसके अंदर क्यों नहीं आ रहा है। तो पूरा ये वायर चेक करेंगे तभी हमारे को ये पता लग पाएगा कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो इसी के अंदर प्रॉब्लम है, क्या है चेक कर लेता हूँ एक बार। इसके अंदर प्रॉब्लम कहाँ आई? यहाँ पे देखो ये सीड लगा हुआ है, यहाँ पे सीड लगा हुआ है, ये मैं बता देता हूँ। ये देखिए एक USB और माइक, तो ये स्विच की वजह से ये प्रॉब्लम थी। डिस्प्ले पे लाइट नहीं आ रही थी। तो हम लोग एक बार चालू कर लेते हैं और ये देखना सप्लाई आ जाएगी। ये देखिए सप्लाई आ गई है। ये सेट हमारा वापस चालू हो गया है। ये सेट बंद हो गया था तो इसी स्विच के कारण से हुआ। इसको ऑन लिया तो ये कंप्लीट हो गया। अंदर से कोई अभी प्रॉब्लम नहीं है। और ये देखिए सब, ये वॉल्यूम को एक बार चेक करेंगे कि इसमें से कौन सा ख़राब है। ये लूज है तो ये भाग को पूरे खोलेंगे तभी हमारा काम होगा। तो एक बार खोल के देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या प्रॉब्लम है, उसको भी चेक करेंगे। और इसका जो ड्राइव वोल्टेज है इसका ऑडियो बोर्ड का, तो ये ज़रूर देखेंगे। इसके अंदर ये स्विच ख़राब होने की वजह से ये USB किट के अंदर पावर नहीं जा रहा था। तो यहाँ से मैंने ये चेंज कर दूँ और वॉल्यूम मैंने चेंज कर दिया है। आप देख रहे हो वॉल्यूम को चेंज कर दिया है। ये सेट हमारा कंप्लीट हो जाएगा। एक बार पूरा कंप्लीट देखेंगे कि ये इस टाइप का फ्यूज है जो इसको चेंज कर दिया। ये हमारा USB तो कंप्लीट हो गया है। एक बार ऑन कर लेता हूँ। देखिए इसका ये सॉकेट ख़राब था, सॉकेट भी मैंने नया डाल दिया। इसके साथ में ये देखिए वॉल्यूम, ये देखिए ये चालू है। और एक ये बास का भी ख़राब है, इसको भी चेंज कर लेंगे। और आगे का भाग पूरा खोलना पड़ेगा तभी आपका ये वॉल्यूम हम लोग चेंज कर पाएंगे। तो उसको एक बार खोल के वॉल्यूम को चेंज कर लेता हूँ। USB हमारा कंप्लीट है। मैंने देखो एक वॉल्यूम ये नया डाल दिया है, एक ये डाल दिया है और साथ में एक ये और 3 वॉल्यूम नए डाल दिए हैं और इस सेट को कंप्लीट कर दिया है। तो भाई इस टाइम में ये कंप्लीट है। देखिए ये पूरा वॉल्यूम ने ये पूरा सेट कंप्लीट कर दिया। साथ में एक बार चालू करके इसके देखेंगे कोई प्रॉब्लम और तो नहीं है। और यहाँ से एक जो ये सॉकेट नहीं थी, सॉकेट भी नहीं लगा दी है ताकि यही वापस इसी को काम में लिया मैंने। तो सेट हमारा कंप्लीट है। मैं इस टाइम में कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ आई थी, इसकी पावर बंद हो गया था। साथ में वॉल्यूम का बहुत ही डिस्टर्ब था तो वॉल्यूम चेंज कर दिया। साथ में ये भी सही चेक कर लिया है। इसके अंदर एक बार कंप्लीट सफाई करके वापस मैं फिट कर लेता हूँ।
और एक बार बेसिक वोल्टेज में हम लोग देख लेते हैं कि इसमें कितना वोल्टेज आ रहा है। 55 लगे हुए हैं, तो 30-55 की एक बार वोल्टेज ले लेते हैं। ये यूएसबी की सप्लाई है। यूएसबी के अंदर जो सप्लाई दी हुई है, ये पूरा सेक्शन, इसी सेक्शन का ये वोल्टेज है। तो यहाँ पे देखिए अभी ऑन कंडीशन में कितनी है, ये इसकी पूरी जानकारी थी। अगर पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए हो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें। आप कमेंट करके ये बताएं इसके आगे कौन सा वीडियो